हेलो फ्रेंड, मैं कुलदीप स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल कहानी एक औरत की में। उम्मीद करती हूँ कि आप सब राजी खुशी होंगे। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं आज की कहानी। शाम की सारी ज़मीन कर्जे के नीचे आ चुकी थी। वह हर दिन कर्जे की बढ़ती रकम को देखकर परेशान रहता। एक दिन उसने अपनी पत्नी से कहा कि क्यों ना मैं विदेश जाकर कुछ काम करूं। यहाँ रहकर तो हमसे कर्ज उतर नहीं रहा और कर्ज दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। तो उसकी पत्नी ने हामी भर दी। शाम सिंगापुर जाकर काम करने लगा। उसने वहाँ दिन रात मेहनत की और अपनी सारी ज़मीन छुड़वा ली और जितना भी कर्ज था सारा कर्जा उतार दिया। शाम का एक बेटा था, रोहित शाम के यहाँ ना रहने के कारण बुरी संगत में पड़ गया। वह कोई काम ना करता। अपने पिता के द्वारा भेजे गए पैसे पर वह खूब ऐश करता। उसकी माता ने रोहित की शादी करवा दी कि शायद शादी के बाद रोहित की आदत बदल जाए। रोहित की शादी के कुछ टाइम बाद रोहित की माता का देहांत हो गया और उधर सिंगापुर में रोहित के पिताजी भी गुजर गए। अब घर की सारी जिम्मेदारी रोहित पर आ गई। रोहित हर रोज दारू पीता और भी कई तरह के नशे करता। रोहित के 2 लड़के थे और रोहित के माता पिता के गुजर जाने के बाद रोहित ने फिर से ज़मीन गिरवी रखकर बहनों की शादी कर दी। वह बाकी की ज़मीन भी कभी थोड़ी बेच देता तो कभी गहने रखकर अपना नशा और घर का खर्चा करता। ऐसे करते करते रोहित ने सारी ज़मीन फिर से गिरवी रख दी। एक बार रोहित को नशे के लिए अपनी पत्नी से पैसे मांग रहा था। पत्नी के पास कोई पैसा भी नहीं था, तो पत्नी ने पैसे देने से मना कर दिया और उसे समझाया कि अब घर में कुछ खाने को भी नहीं है और आप अपने नशे की आदत छोड़ नहीं रहे। तो रोहित ने अपनी पत्नी को बहुत बुरी तरह से मारा। एक दिन ज़्यादा नशा करने से रोहित की मौत हो जाती है। तो उसकी मौत के बाद जब उसके बेटों को पता चलता है कि रोहित ने तो सारी ज़मीन गहने रखी हुई है, तो उसके लड़कों को बहुत दुख होता है। पर कुछ ज़मीन उसकी माता के नाम थी जो अभी उनके पास थी। तो वह सोचने लगे कि अगर यह नशे के कारण अभी ना मरता तो यह ज़मीन माँ के नाम थी और वो बच गई है। वह ज़मीन भी वो नशे में लगा देता तो सबके चेहरे पर हल्की सी मुस्कान आ गई। तो फ्रेंड, यही थी मेरी कहानी। अगर मेरी कहानी आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट भी ज़रूर करें। धन्यवाद।